साला ये क्या है? अरे यहाँ पर तो गाड़ियां पलटी हुई हैं। अरे यहाँ पर क्या हुआ है? ये ट्रक भी पलटा हुआ है। उरी बाबा रे, ये देखो यहाँ पर तो दो दो काऊ ट्रक के ऊपर चढ़ गई हैं। इन्होंने ट्रक को पलट दिया है। अरे काऊ तुम ऐसा क्यों करते हो? ये देखो छोटी गाड़ियां भी पलट गई हैं। अरे हमें इन्हें यहाँ से हटाना पड़ेगा। चलो काऊ यहाँ से नीचे उतरो जल्दी से। तुम हमेशा शैतानी करते रहते हो। तुमने ट्रक को पलट दिया और छोटी गाड़ियां भी गिर गई हैं। हमने दोनों काऊ को नीचे उतार दिया है। चलो पहले ट्रक को सीधा करेंगे और ये सारी छोटी छोटी गाड़ियां बड़े ट्रक के अंदर लोड करके इसको यहाँ से भेज देंगे। चलो एक एक करके सारी गाड़ियों को इसके अंदर लोड करते हैं। ये देखो ये तो मिलिट्री वाला टैंक है। वाह, और एक प्यारी सी सुपर बाइक भी है। कितनी अच्छी लग रही है ना? और यहाँ पर एक ग्रीन कलर की कार भी है। इसको भी ट्रक के अंदर लोड कर देंगे। बहुत बढ़िया है ना? हमने सारी गाड़ियां ट्रक के अंदर लोड कर दी हैं। चलो इसको यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रक जाओ, बाय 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 बाय। और ये देखो इन दोनों को हमें यहाँ से इनके फार्म पे छोड़ना पड़ेगा। चलो एक गाड़ी लेके आते हैं। ये देखो यहाँ पर कितना बड़ा ट्रक है। वाह, चलो इस बड़े ट्रक के अंदर इन दोनों काऊ को बैठा देते हैं और फिर इनको इनके फार्म पे छोड़ के आएंगे। चलो चलो, ये देखो दोनों को हमने बैठा दिया है। चलो अब ट्रक को लेके चलते हैं। चलो ट्रक तुम इन दोनों काऊ को लेके चले जाओ, बाय बाय। ये क्या है? अरे यहाँ पर तो एक प्यारा सा ट्रैक है, एक कार है और एक हॉर्स भी है। वाह, बड़ा मजा आएगा। ये देखो यहाँ पर ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर कैप्टन अमेरिका सो रहा है। अरे जाग जाओ यार कैप्टन अमेरिका, तुम सो क्यों रहे हो? तुम तो बहुत ही अच्छे हो। और ये देखो ट्रैक्टर कितना ज्यादा अच्छा है। यहाँ पर हॉर्स अभी तक अंदर खड़ा है और यहाँ पर कार भी है। चलो पहले हॉर्स को यहाँ से भेज देते हैं। चलो हॉर्स तुम यहाँ से चले जाओ, है ना? यहाँ पे रहना अच्छी बात नहीं है वरना तुम्हें चोट लग जाएगी। अरे अरे अरे, तुम गाड़ी को टक्कर क्यों मार रहे हो? यहाँ से नहीं जाना है, यहाँ से जाओ। हाँ यहाँ से चलो, बाय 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 बाय। और ये देखो ये कार तो ट्रैक के ऊपर चलती है। चलो इसे चला के देखते हैं, बहुत मजा आने वाला है। ये देखो कितना प्यारा ट्रैक है। ये देखो कितनी स्पीड में चल रही है। वाह, ये तो बहुत ही प्यारा सा टॉय है। इसे चलाने में तो बहुत ज्यादा मजा आ रहा है ना? इससे हम पूरा दिन खेल सकते हैं। चलो फिलहाल इसको बंद कर देते हैं और हम इस ट्रैक के साथ बाद में खेलेंगे। और कैप्टन अमेरिका चलो हम घूमने चलते हैं। चलो तुम हमारे साथ चलो। चलो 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 चलो। यहाँ पर तो दो दो प्यारी प्यारी बाइक हैं। वाह, एक ग्रीन कलर की बाइक है। चलो इसे चला के देखते हैं। ये देखो यहाँ पर इसके अंदर बॉल भी बनी हुई है ना? और एक येलो कलर की बाइक भी है। दोनों बाइक कितनी ज्यादा अच्छी लग रही है ना? दोनों को एक साथ देखो, कितनी प्यारी प्यारी बाइक है। इन्हें चलाने में तो बहुत मजा आएगा। और कैप्टन अमेरिका हमें बहुत काम है। चलो आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। यहाँ पर एक बड़ा सा घर है। वाह, लगता है इस घर के अंदर कुछ होगा। चलो इसे खोल के देखते हैं। उरी बाबा, इसके अंदर तो एक प्यारा सा टॉय है। इसको बाहर निकाल के देखते हैं। ये तो स्पाइडरमैन वाला टॉय है। स्पाइडरमैन तो स्केटबोर्ड को चला रहा है। चलो इसको ऑन करके देखते हैं ये टॉय कैसे चलता है। अरे स्पाइडरमैन जल्दी से अपना कमाल दिखाओ यार। पहले इसको ऑन करेंगे और ये हमने इसे किया ऑन। वाह, लाइट भी जलती है। ये देखो स्पाइडरमैन तो सबको टक्कर मार रहा है। अरे अरे अरे, टक्कर मत मारो यार। अरे बाइक में भी टक्कर मार दी, कितनी शैतानी कर रहा है। और ये देखो ये तो अलट पलट के चल रहा है। वाह, कितना प्यारा टॉय है। अरे स्पाइडरमैन तुम तो बहुत ही बढ़िया स्केटबोर्ड चलाते हो, लेकिन तुम सबको टक्कर क्यों मार रहे हो? अरे अरे अरे, ये देखो उल्टा पलटी करके चलता है ये तो। चलो इसे बंद कर देते हैं वरना ये ऐसे ही करता रहेगा। ये टॉय तो मुझे सच में बहुत ही प्यारा लगा। इसके अंदर तो लाइट भी जलती है। चलो इसे बंद कर देते हैं। अरे स्पाइडरमैन रुक जा भाई, कितनी मस्ती करेगा यार। ये टॉय तो सच में बड़ा ही अजीब सा है। ये तो उलट पुलट के चलता है और ये बहुत ही अच्छा भी लग रहा था, है ना? चलो आगे चलते हैं। चलो कैप्टन अमेरिका में आगे बहुत सारा काम है। चलो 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 चलो। ये देखो यहाँ पर तो एक बड़ा सा सांप है और इसने तो एलिफेंट और रैबिट का रास्ता रोक दिया है। अरे तुम रास्ता क्यों रोक के खड़े हो? इसकी पिटाई करके यहाँ से भगाना पड़ेगा। चलो इसको यहाँ से भगा देते हैं ताकि ये एलिफेंट और रैबिट का रास्ता ना रोके, है ना? चलो कैप्टन अमेरिका को बुलाते हैं। कैप्टन अमेरिका जल्दी आओ, इस सांप को यहाँ से भगा दो वरना ये सबको परेशान करता रहेगा। पूरी बाबा रे, कितना बड़ा सांप है और ये बिशुम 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 बिशुम। कैप्टन अमेरिका ने सांप की हालत खराब कर दी है और कितना बड़ा सांप है, बहुत ही अजीब लग रहा है। चलो इसको उठा के यहाँ पर बैठा देते हैं। यहाँ पर ये किसी को तंग नहीं करेगा, है ना? और ये देखो एलिफेंट और रैबिट कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो एलिफेंट को यहाँ से भेज देते हैं। चलो एलिफेंट तुम चले जाओ, बाय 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 बाय। और यहाँ पर तो रैबिट भी है और ये रैबिट तो देखो कितने बड़े कान वाला है। ये कितना क्यूट लग रहा है। वाह, अरे अरे, ये तो मस्ती करने लग गया। अरे रैबिट तुम कितनी मस्ती करोगे। बाय बाय रैबिट, बाय बाय। और कैप्टन अमेरिका चलो हमें आगे भी जाना है। चलो कैप्टन अमेरिका जल्दी से तुम गाड़ी के अंदर बैठ जाओ। हाँ चलो अपने ट्रैक्टर और ट्रॉली को आगे लेके चलते हैं, बहुत मजा आने वाला है। चलो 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 चलो। ये क्या है?
उरी बाबा, यहाँ पर तो एरोप्लेन के ऊपर टाइगर और लोयन चढ़ गए हैं। अरे तुम प्लेन के ऊपर क्या कर रहे हो? नीचे उतर जाओ, नहीं उतरोगे। यहाँ पर छोटा प्लेन भी है और ये देखो यहाँ पर एक बहुत ही प्यारी सी गाड़ी है। चलो पहले इन दोनों को ऊपर से नीचे गिराएंगे और यहाँ से भगा देंगे, वरना ये एरोप्लेन को तोड़ के रख देंगे। चलो कैप्टन अमेरिका हमारे साथ चलो, चलो हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है। जल्दी से टाइगर और लोयन को नीचे गिरा दो, वरना ये एरोप्लेन को तोड़ देंगे। चलो जल्दी से, भिशुम, बहुत बढ़िया भिशुम, बहुत बढ़िया। कैप्टन अमेरिका ने दोनों को नीचे गिरा दिया है। चलो इसको यहाँ पे बैठाते हैं और दोनों को पहले यहाँ से कहीं दूर भगा देंगे, वरना ये दोबारा से गाड़ी के ऊपर चढ़ जाएंगे और हमेशा ऐसे ही करते हैं। चलो गंदे लोयन, जाओ यहाँ से, बहुत शैतानी करते हो। और ये देखो टाइगर को भी भगा देंगे, बहुत बढ़िया, हमने दोनों को भगा दिया है। और यहाँ पर तो छोटा सा प्लेन भी है, वाह कितना क्यूट लग रहा है। और ये देखो क्रेन वाली गाड़ी, अरे ये तो कितनी अच्छी है। और यहाँ पर बड़ा प्लेन भी है। चलो प्लेन को साइड में कर देते हैं, है ना, यहाँ पर रख देते हैं तीनों को। अब इनको कोई परेशान नहीं करेगा। चलो अब हम यहाँ से आगे चलेंगे। चलो कैप्टन अमेरिका, हमें आगे जाना है, हमें बहुत काम है। जल्दी से गाड़ी के अंदर बैठो और चलो अपने ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ यहाँ पर कुछ है, उरी बाबा, यहाँ पर तो दो दो डॉल को एक बड़े से सांप ने पकड़ लिया है। अरे ये देखो कितना बड़ा सांप है, हमें डॉल को बचाना पड़ेगा और सांप को यहाँ से भगाना पड़ेगा। ये देखो इनकी फैमिली भी बैठी हुई है। अरे अंकल आंटी टेंशन मत लो, हम दोनों डॉल को बचा के सांप को यहाँ से भगा देंगे। चलो कैप्टन अमेरिका को बुला के सांप को यहाँ से भगा देते हैं। चलो कैप्टन अमेरिका हमारे साथ, हमें फिर से तुम्हारी मदद की जरूरत है। ये देखो यहाँ पर कितना बड़ा सांप है, चलो इसको यहाँ से भगा दो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कैप्टन अमेरिका ने सांप की हालत खराब कर दी है। चलो इस बड़े से सांप को यहाँ से भगा देते हैं। उरी बाबा कितना बड़ा सांप है। चलो गंदे सांप, जाओ यहाँ से, दोबारा यहाँ पर मत आना, वरना तुम्हारी दोबारा पिटाई होगी। और ये देखो यहाँ पर दो दो डॉल हैं, कितनी क्यूट लग रही हैं। चलो इन दोनों को बिठा देते हैं इनकी फैमिली के पास। चलो डॉल तुम यहाँ पर बैठो और डॉग को पहले साइड कर देंगे। बड़ी डॉल को हम यहाँ पर बैठाएंगे और छोटी डॉल को इसके साथ बिठा देंगे। इनकी पूरी फैमिली कितनी ज्यादा प्यारी लग रही है और कितनी क्यूट क्यूट छोटी छोटी डॉल है ना। और इनका डॉग तो कितना क्यूट लग रहा है। चलो डॉग यहाँ पे खड़े हो जाओ। और यहाँ पे एक छोटी सी डॉल भी है, ये तो सबसे छोटी और सबसे ज्यादा क्यूट है। ओह यहाँ पर तो दूध की बोतल है, चलो डॉल को दूध पिला देते हैं। अरे डॉल दूध पी लो, तुम्हें भूख लगी होगी, है ना। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। ओह कितनी सारी कैंडी है, वाह। चलो डॉल्स को कैंडी भी खिला देते हैं। अरे खाओ खाओ, तुम्हें तो कैंडी खाना पसंद है ना। हाँ ये सारी कैंडी तुम खा लेना। ओह यहाँ पर एक छोटा सा पक्षी है, अरे ये देखो कैसे कर रहा है, कितना प्यारा है ना। इसको यहाँ पर रख देते हैं। उरी बाबा यहाँ पर दो दो कार भी हैं, चलो इनको चला के देखेंगे। ये रेड कलर की कार कितनी ज़्यादा पावरफुल है, अरे इसे चलाने में तो बहुत मज़ा आ रहा है। और ये देखो ये भी कितनी ज़्यादा अच्छी है। उरी बाबा दोनों कार मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी, बड़ा मज़ा आया इन्हें चलाने में। और कैप्टन अमेरिका चलो हमारे साथ, हमें आगे बहुत सारा काम है ना। चलो अपने ट्रैक्टर और ट्रॉली को आगे लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओह यहाँ पर कुछ है, उरी बाबा यहाँ पर दो दो बड़े बड़े डायनासोर हैं, इनके दांत भी कितने बड़े बड़े हैं। और इन्होंने तो डॉल को पकड़ लिया है। अरे हमें डॉल को बचा के इन डायनासोर को यहाँ से भगाना पड़ेगा। अरे क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है। चलो कैप्टन अमेरिका हमारे साथ। अरे क्या हुआ, कैप्टन अमेरिका इनकी पिटाई नहीं करना चाहता। अरे कैप्टन अमेरिका ऐसा क्यों कर रहे हो यार। चलो तुम वापस से गाड़ी के अंदर आके बैठ जाओ, हम किसी और को बुला लेंगे, है ना। चलो किसी और को ढूंढ के लाते हैं और डायनासोर को यहाँ से भगाएंगे। उरी बाबा यहाँ पर स्पाइडरमैन है। अरे स्पाइडरमैन हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है, चलो हमारे साथ जल्दी से। ये देखो यहाँ पर दो दो डायनासोर डॉल को परेशान कर रहे हैं। चलो इन दोनों को यहाँ से भगा दो जल्दी से। बिशुम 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 बिशुम। बहुत बढ़िया, स्पाइडरमैन ने दोनों की हालत खराब कर दी है। अब हम दोनों को पहले यहाँ से दूर भगा देते हैं। चलो गंदे डायनासोर जाओ यहाँ से, हमेशा किसी ना किसी को परेशान करते रहते हो, है ना। अब किसी को परेशान नहीं करना, ठीक है ना। और ये देखो डॉल को हमने बचा लिया है। चलो डॉल को यहाँ पर बैठा देते हैं और इसके साथ हम स्पाइडरमैन को भी बिठा देंगे। चलो स्पाइडरमैन तुम यहाँ पर डॉल के साथ में बैठ जाओ, ठीक है ना। अब इस बड़े से घर को खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। चलो इसके दरवाजे को खोलेंगे, खुल जा सिम सिम। उरी बाबा इसके अंदर तो छोटा सा बेबी है। अरे डायनासोर ने डॉल के बेबी को भी पकड़ लिया था, हमने इसे बचा लिया है। चलो इसको यहाँ पर बैठा देते हैं, अब डरने की कोई बात नहीं है। स्पाइडरमैन तुम इन दोनों का ख्याल रखना, ठीक है ना, तुम बहुत अच्छे हो। और दरवाजे को बंद कर देते हैं। चलो अब हम आगे चलेंगे। और कैप्टन अमेरिका चलो हमें आगे जाना है। चलो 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 चलो। ओह यहाँ पर देखो कितनी प्यारी प्यारी डक हैं, वाह। ये देखो एक फिश भी है, चलो एक एक करके देखेंगे। ये सबसे छोटा डक, ये उससे बड़ा और ये सबसे बड़ा। और यहाँ पर क्यूट सी फिश भी है। अरे क्यूट सी फिश तुम पानी के अंदर से बाहर कैसे आए, तुम्हें तो पानी के अंदर होना चाहिए। चलो देखते हैं पानी कहाँ पर है। ओह ये रहा पानी। और यहाँ पर तो कितने सारे फिश हैं।
उरी बाबा यहाँ पर फ्रॉग भी है, ऑक्टोपस भी है, और यहाँ पर एक और फिश है, और यहाँ पे तो बहुत ही प्यारी व्हेल और डॉल्फिन भी है। वाह कितने प्यारे लग रहे हैं, है ना। चलो इस वाली फिश को भी पानी के अंदर रख देंगे। चलो तुम यहाँ पर रहो अपनी फैमिली के साथ, ठीक है ना, तुम्हें बहुत मजा आने वाला है। ओह यहाँ पर तो बहुत सारे एनिमल है, और ये तो गंदे से पानी के अंदर नहा रहे हैं। अरे तुम पानी के अंदर क्यों नहा रहे हो, हमेशा मिट्टी में खेलते रहते हो। चलो जल्दी से बाहर आओ। ये देखो यहाँ पर तो बहुत ही प्यारा बियर है, और ये देखो ये है राइनोसोरस, और ये देखो प्यारा सा टाइगर भी है, और एक और टाइगर है। कितने प्यारे प्यारे एनिमल्स हैं। और ये देखो यहाँ पर सफेद भालू के साथ ब्राउन भालू भी है। वाह पांचों कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो अब गंदे पानी के अंदर मत जाना, और इन तीनों को हम पानी के अंदर रख देते हैं, क्योंकि डक को पानी के अंदर खेलना बहुत अच्छा लगता है ना। ये देखो, और इसको अपनी मम्मा के पास बिठा देते हैं। तीनों डक कितने क्यूट लग रहे हैं। वाह चलो अब हम आगे चलेंगे, अपनी गाड़ी को आगे लेके चलते हैं। चलो कैप्टन अमेरिका, चलो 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 चलो। उरी बाबा ये देखो यहाँ पर कुछ है। अरे यहाँ पर छोटे छोटे बेबी को कीड़ों ने पकड़ लिया है। उरी बाबा रे, ये देखो दो दो डॉल हैं, और यहाँ पर दो दो कीड़े हैं, और छोटा सा बेबी, और ये हरे रंग का कीड़ा भी है। अरे हमें तीनों को बचाना पड़ेगा, और कीड़ों को यहाँ से भगाना पड़ेगा। चलो कैप्टन अमेरिका को बुलाते हैं। अरे कैप्टन अमेरिका, हमें फिर से तुम्हारी मदद की जरूरत है। ये देखो तीन तीन बच्चों को यहाँ पर कीड़ों ने पकड़ लिया है। चलो इनको यहाँ से भगा दो। चलो चलो गंदे कीड़े जाओ यहाँ से, हमेशा बच्चों को परेशान करते रहते हो। चलो जाओ जाओ, पीछे हो जाओ, चलो वरना तुम्हें हम बहुत मारेंगे। चलो बहुत बढ़िया, कैप्टन अमेरिका ने तीनों को भगा दिया है। कैप्टन अमेरिका को यहाँ पे बैठाते हैं, और ऐसा करते हैं इन तीनों को यहाँ से भगा देंगे। उससे पहले ना तीनों बच्चों को अपनी गाड़ी में बैठा लेते हैं। चलो चलो, ये देखो दोनों दोनों डॉल कितनी क्यूट लग रही है। अरे डॉल गाड़ी के अंदर आ जाओ, अब तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है, हमने तुम्हें बचा लिया है ना। ये देखो, और छोटे बेबी को भी बिठा लेते हैं। चलो बेबी, तुम्हें तुम्हारी मम्मा के पास छोड़ना पड़ेगा, और ऐसा करते हैं कैप्टन अमेरिका को भी बिठा लेते हैं। चलो कैप्टन अमेरिका, इन तीनों को इनके मम्मी पापा के पास छोड़ेंगे, है ना। बहुत बढ़िया, हमने कीड़ों को भगा दिया है। चलो अपनी गाड़ी को आगे लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओह यहाँ पर तो बहुत सारे दरवाजे हैं। अरे इन दरवाजों के अंदर क्या है, चलो एक एक करके खोल के देखते हैं। लगता है इनके अंदर टॉयज होंगे, मजा आने वाला है। पहले लाल रंग का दरवाजा, ओह इसके अंदर तो एक कलरफुल छोटी सी ट्रेन है। वाह कितनी क्यूट लग रही है। अब हम खोलेंगे दूसरा दरवाजा, है ना, देखते हैं दूसरे दरवाजे में क्या है। खुल जा सिम सिम। ओह इसके अंदर तो छोटा सा टॉय प्लेन है। वाह ये भी बहुत अच्छा लग रहा है ना। और देखते हैं तीसरे दरवाजे के अंदर क्या है, और ये हरे रंग का दरवाजा। ओह इसके अंदर तो टॉय क्रेन है। वाह ये भी कितनी अच्छी लग रही है ना। तीन तीन गाड़ियां थी, और तीनों को दरवाजों के अंदर बंद कर दिया था। चलो इनको यहाँ से भेज देते हैं। चलो एरोप्लेन तुम भी चले जाओ, और ट्रेन तुम भी चले जाओ, है ना। चलो बाय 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 बाय, और ये ट्रेन भी चली गई। चलो पहले सारे दरवाजे बंद कर देते हैं, और फिर नीचे वाले दरवाजों को खोल के देखेंगे उनके अंदर क्या है। चलो चलो, और ये दरवाजे के अंदर देखते हैं। ओह इसके अंदर तो एक डंपर ट्रक है। अरे ये देखो, इसको भी बंद कर दिया था। चलो इसको यहाँ से भेज देते हैं। चलो डंपर ट्रक बाय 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 बाय। अब इस लाल रंग के दरवाजे को खोलेंगे। अरे इसके अंदर तो ऑटो रिक्शा है, इसको भी बंद कर दिया था। चलो इसको भी यहाँ से भेज देते हैं। चलो ऑटो रिक्शा तुम भी चले जाओ, बाय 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 बाय। और इस वाले दरवाजे के अंदर देखते हैं, और इसके अंदर तो एक ढोल बजाने वाला टॉय है। अरे ये देखो, ये तो पू है, ये तो ढोल बजाता है। वाह कितना प्यारा ढोल बजा रहा है। अरे तुम्हारा ढोल बजाना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, तुम कितने प्यारे हो। चलो इसको यहाँ पे खड़ा करते हैं, मजा आ गया।